अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, सब कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे और खुशहाल होंगे। यू वाचिंग अनम हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। वेलकम टू माय चैनल। सर्दी में नज़ला ज़ुकाम बहुत कॉमन है, स्पेशली बेबीज़ के लिए, क्योंकि इनकी इम्यूनिटी बहुत वीक होती है और वायरसेस कैच करना बहुत ही आसान होता है। पेरेंट्स ऐसे टाइम पे क्या कर सकते हैं कि बच्चों को थोड़ा सा हेल्प करने के लिए या थोड़ा सा ये टाइम उनके लिए आसान बनाने के लिए मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। ये रेमेडी आप बेबी को किसी भी एज में लगा सकते हैं और बड़ों को भी लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। उसके लिए हमें ये इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हाफ़ प्याली हमें सरसों का तेल चाहिए, हाफ़ टी स्पून अजवाइन, 4 लहसुन के जवे और 1 लौंग ऐड करेंगे। पतीली लेंगे, चूल्हा हम ऑन कर लेंगे, उसमें हाफ़ प्याली ऑयल ऐड करेंगे। थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो लहसुन के जवे हम डाल देंगे। इसको ब्राउन करना है, जलाना नहीं है, ब्राउन करना है। आप जब भी अपने बेबी को ऑयल लगाएं तो एक्सपोजर नहीं होना चाहिए। जहाँ जहाँ लगाएंगे आपने उसको अच्छी तरह से कवर करना है। बेबी को नहलाना नहीं है। उसके बाद कोशिश करें कि आप ये बेबी को सोने से पहले लगाएं, क्योंकि गर्मी जाएगी बच्चे के अंदर तो इससे क्या होगा कि इसका जो म्यूकस बन रहा है वो पिघल जाएगा और नोज़ के थ्रू बाहर आ जाएगा। तो मेन मकसद है बॉडी को गर्म रखना। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। लहसुन ब्राउन हो चुका है, बस हमें इतना सा ही ब्राउन चाहिए, बिल्कुल जलाना नहीं है इसको। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे अजवाइन और लौंग भी साथ ही ऐड कर देंगे। चूल्हा हम बंद कर देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही ढाँप के रख देंगे ताकि अजवाइन इसमें मिक्स हो जाए। जब भी आपको ऑयल यूज़ करना है आप इसको हल्का सा गर्म कर लें और फिर इसे यूज़ करें। थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो मैं इसको कंटेनर में ऐड कर दूंगी। और याद रखिए कि कंटेनर साफ़ होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए, ड्राई होना चाहिए बिल्कुल। स्टेनर से स्टेन करके इसमें ऐड कर लूँगी। तो ये मैंने ऐड कर लिया। ऑयल हमारा रेडी हो गया है। आई होप सो आपको ये रेमेडी अच्छी लगी होगी। मैं कम क्वांटिटी में बनाती हूँ ताकि 1 वीक के बाद दूसरा बना लूँ। आप चाहे तो ज़्यादा बना के रख लें। आप इसको कहीं भी रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि इसको फ्रिज में रखें, बाहर भी रख सकते हैं, किसी भी जगह रख सकते हैं। तो मिलिए रेहान से। रेहान जब भी बीमार होता है, उसको नज़ला या फ्लू होता है, तो मैं इसी ऑयल से इसकी मालिश करती हूँ तो ये ठीक हो जाता है। मैं इसकी चेस्ट पे, बैक साइड पर और पाँव के नीचे मालिश करती हूँ और अच्छे से मसाज करने के बाद उसको गर्म कपड़ों से कवर कर देती हूँ और फिर सुला देती हूँ। और आप भी मालिश करने के बाद अच्छे से कवर करिएगा और बच्चे को सुला दिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। रेहान है।